बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। अगर बाज़ार में समोसे खाने के बाद या दही चना चाट खाने के बाद यहाँ पर तंगी का एहसास होने लगे, डकार फंसने का एहसास होने लगे, पेट भारी हो जाए और शुगर के मरीज़ भी हैं, ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है, तो इसे कभी नज़रअंदाज मत करें। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बाज़ार से कुछ खाना खाने के बाद जब हमें घबराहट का एहसास होता है तो हम ये समझते हैं कि ये गैस है या पट्टे का दर्द है या मैदे की तेज़ाबियत है, और हम खाना शुरू कर देते हैं फक्कियाँ, हम खाना शुरू कर देते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के चूरन, बाज़ार में मिलने वाले वो शरबत जो हाजमे के लिए इस्तेमाल होते हैं, या हम दूध सोडा पीना शुरू कर देते हैं कि ताकि ये बोझ ख़त्म हो जाए, तेज़ाबियत ख़त्म हो जाए और हम अपने आप को हल्का महसूस करें, डकार आ जाए जो फंसी हुई है, हम अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। अगर आप शुगर के मरीज़ हैं या आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, आपका वज़न ज़्यादा है, आप तंबाकू नोशी करते हैं या अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं और खाने के बाद अगर ये कैफ़ियत पैदा होती है, इसे कभी भी नज़रअंदाज मत करें। हमने ये भी देखा है कि ये लोग नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे जाके उनसे कहते हैं कि मुझे कोई दवाई दे दें ताकि जो गैस हो रही है, जो डकार फंस गया है, ये निकल जाए। पाकिस्तान में मेडिकल स्टोर पर जो अमला मौजूद होता है वो भी दवाएं दे देता है बग़ैर डॉक्टर के नुस्खे के। ये लोग शरबत दे देते हैं या कोई कैप्सूल दे देते हैं कि इसे आप खाएं और आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। शरबत पीने के बाद या कैप्सूल खाने के बाद कुछ लोग इफ़ाक़ा महसूस करते हैं, सो जाते हैं। शाम को दोबारा तकलीफ़ शुरू होती है। अब ये जाते हैं किसी नज़दीकी हस्पताल में। वहाँ पर जब मुआयना होता है, डॉक्टर्स ऑन ड्यूटी इनका चेक करते हैं। ये जाके उन्हें बताते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे गैस बहुत हो रही है, मुझे डकार नहीं आ रहा, पेट भारी हो रहा है। अब ये जब कैफ़ियत आपने डॉक्टर साहब को बताई तो बाज़ औक़ात हमारे बच्चे डॉक्टर्स जो अभी हाउस जॉब कर रहे होते हैं, वो बाज़ औक़ात इस कैफ़ियत को गैस की तकलीफ़ समझ लेते हैं और वो ईसीजी भी करवाते हैं, लेकिन ईसीजी पर कोई तब्दीली नहीं आती। वो आपको तेज़ाबियत की दवाएं तजवीज़ करके घर भेज देते हैं। यही सबसे बड़ी गलती होती है जो हम रोज़ाना दिल के हस्पतालों में देखते हैं। चूँकि हस्पताल में उनको दर्द कम करने वाले इंजेक्शन लगाया गया होता है, कुछ अद्वियात दी गई होती हैं, कुछ घर पर अद्वियात खाने के लिए तजवीज़ कर दी जाती हैं, तो उनको बेहतरी महसूस होती है और ये घर आके सो जाते हैं। रात को 3 बजे फिर दर्द होता है और अब इतना शदीद दर्द होता है कि ये पसीने में नहा जाते हैं। ये दर्द ऐसा लगता है कि जैसे छाती फट जाएगी, सीने पर शदीद बोझ होता है, पसीने में नहा जाते हैं, दोनों बाजू भारी हो जाते हैं, जबड़े में खिंचाव आ जाता है, कमर इनकी सख्त हो जाती है। अब घर में तशवीश होती है कि ये क्या हुआ। जब हस्पताल ले जाया जाता है और ईसीजी की जाती है तो मालूम होता है कि शदीद हार्ट अटैक। इस शदीद हार्ट अटैक को बचाया जा सकता था अगर उसी वक्त इनका प्रॉपर इलाज कर लिया जाता, अगर इनको उसी वक्त दवाएं दे दी जाती। हम लोग अपने हस्पतालों में अगर कोई भी शख्स इन अलामात के साथ आए तो हम उन्हें एक प्रोसेस से गुजारने के बाद जब ये तशख़ीस कर लेते हैं कि इन्हें ये दिल की तकलीफ़ है, इन्हें एंजाइना हो रहा है, तो हम वही इलाज करते हैं जो हार्ट अटैक का इलाज होता है। हालांकि उस वक्त हार्ट अटैक हो रहा होता है, हार्ट अटैक हुआ नहीं होता। हार्ट अटैक का मतलब ये है कि दिल के पट्टे में ज़ख्म आ जाता है, जबकि उससे पहले जो कैफ़ियत हो रही थी वो थी अनस्टेबल एंजाइना, या बाज़ औक़ात इसे हम एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम या प्री इन्फॉक्शन स्टेट भी कहते हैं कि हार्ट अटैक से पहले की कैफ़ियत। और ये बहुत अहम होती है। हम बेशुमार लोगों को हार्ट अटैक होने से बचा सकते हैं अगर उन अलामात को गैस की तकलीफ़ या पट्टे का दर्द समझ के नज़रअंदाज ना करें जो कुदरत ने बहुत पहले शुरू कर दी थी।
ایک بات ذہن میں رکھیں، میں یہ بات پھر زور دے کے کہوں گا کہ اگر آپ شوگر کے مریض ہیں، اگر آپ کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، اگر آپ کا وزن زیادہ ہے، اگر آپ کے خون میں اچھے کولیسٹرول ایچ ڈی ایل کی کمی ہے، برے کولیسٹرول کی زیادتی ہے، اچھے والے کولیسٹرول اور برے کولیسٹرول کا جو تناسب ہوتا ہے 5 سے زیادہ ہے، اگر آپ کے خون میں یورک ایسڈ کی زیادتی ہے، اگر آپ کو غصہ بہت زیادہ آتا ہے، اگر آپ ہر کام بہت تیزی کے ساتھ کرتے ہیں، اگر آپ تمباکو نوش ہیں، اگر آپ الکحل کا استعمال کرتے ہیں، اور کھانے کے بعد اگر یہاں پر آپ کو بوجھ، گھٹن، دباؤ محسوس ہو، پارٹی اٹینڈ کی ہے، وہاں پر آپ نے کھانا کھایا ہے، یا بازار کے چٹ پٹے کھانا کھانے کے بعد اگر ایسی کیفیت ہوتی ہے تو انہیں کبھی بھی گیس کی تکلیف، معدے کی تیزابیت یا پٹھے کا درد سمجھ کے نظر انداز مت کریں۔ دل بہت قیمتی ہے، اس کو بچایا جا سکتا ہے، اس کو صحت مند رکھا جا سکتا ہے، لیکن ہماری چھوٹی سی غلطی دل میں زخم پیدا کر دیتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال کریں اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، توانا اور صحت مند دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔